हाँ फिर मेरा नाम है आकाश है और आज के इस वीडियो में मेरे पास फुल शॉट डेड मोबाइल फ़ोन है। अगर आपके पास भी कोई फुल शॉट डेड मोबाइल फ़ोन आता है तो स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से चेक करना और कैसे रिपेयर करना इस वीडियो में मैं पूरा एंड तक बताऊंगा, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। चेक करने का जो स्टेप है, देखिए यहाँ पे मल्टीमीटर से बीप की साउंड आ रही है, यानी जो यहाँ पर अगर देखेंगे 37 और हमने पॉजिटिव नेगेटिव यानी पोल चेंज किया तो भी 37। तो इट मीन कि फ़ोन में लगा हुआ कोई कैपेसिटर जो है वो पूरी तरीके से शॉर्ट हो गया है। ऑलवेज लाइन में जो है ना कनेक्टर जो भी कैपेसिटर्स लगे होते हैं वो उसमें ज़्यादा ज़्यादा फॉल्टी होने के चांसेस होते हैं। जैसे नेटवर्क सेक्शंस में जो सप्लाई डायरेक्ट बैटरी कनेक्टर से कनेक्ट होती है और उसमें कोई कैपेसिटर्स लगे होते हैं। इट मीन कि अगर आप मुझे लगातार फॉलो करते हो तो मैं आपको बता दूं कि थोड़े से जो बड़े कैपेसिटर्स होते हैं वो कैपेसिटर, ठीक है। अब यहाँ पे इस पतरे के नीचे जो है ना थोड़ा सा हीट महसूस हो रहा था, तो इस पतरे को कट करना है गाइस। पिछले वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि आने वाली वीडियोस जो भी होगी मैं उसमें आपको पतरा निकालना बताऊंगा। तो इस तरीके से आपको इंजेक्शन के थ्रू साइड साइड से पेस्ट लगाना। फिर आपके पास पीसीबी स्टैंड होना चाहिए, आपके पास अच्छा पीसीबी स्टैंड होना चाहिए। ये तो मेरा खैर टेम्पररी है, मतलब सही नहीं है, ये ख़राब भी हो चुका है, लेकिन अभी मैं इसी से काम चला रहा हूँ। मैं लेने वाला हूँ नया, ठीक है। अभी मार्केट में बहुत सारे अच्छे अच्छे पीसीबी जो स्टैंड आए हैं तो वो सब ठीक है। तो अब ये क्या करते हैं कि यहाँ पे हमने जो है ना हीट करना है और उसके बाद साइड साइड से इस तरीके से आपको ट्वीज़र या किसी भी ओपनर जिससे आप कंफर्टेबल हो उससे हल्का हल्का पुश करना है, ठीक है। अब यहाँ पे पुश करने के लिए इस तरीके से आपको पुश कर करके जो है ना जो ऑटोमेटिक क्या होगा, ग्लो होगा। अब आप ये सोच रहे होगे कि ये निकल क्यों नहीं रहा, आकाश कोशिश कर रहा है, लेकिन मैं आपको बता दूं गाइस कि यहाँ पे थोड़ा ही देर मेरा ब्लोअर गर्म हुआ था और उसके बाद जो है ना ब्लोअर ख़राब हो गया और मुझे लग रहा था कि ब्लोअर चल रहा है और खैर उसमें से हीट आ रही थी थोड़ी, क्योंकि ऑलमोस्ट वो हीट हुआ था तो थोड़ी बहुत हीट निकल रही थी और उसके बाद जो है ना ये निकल नहीं रहा था। तो मैं सोचा कि क्या हो गया, मतलब मैंने कैसे भी कोशिश की और हीट यहाँ पे अभी भी अच्छी खासी निकल रही है। मतलब कॉइल जो है ना इसकी वो 2-3 जगह पे जल रही थी तो भी हीट ये कर रहा था और मैं उतना ध्यान नहीं दिया। मैं कोशिश कर रहा था, नहीं निकल रहा था, तो मैंने क्या किया कि मैंने फिर उसे प्यार से जितना भी निकला था उसके बाद मैंने उसे उखाड़ने की कोशिश की और उखाड़ने के बाद इस तरीके से भी आप निकाल सकते हो, बट ये सेफ़ नहीं है। देखिए मेरा ब्लोअर पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है, उसमें एयर तो चालू है लेकिन ये कुछ हीट जनरेट ही नहीं कर रहा है, ख़राब हो गया। तो अब वीडियो तो बनानी थी इसीलिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से निकाला है। फिर भी काफ़ी सेफ़ निकला, अगर आप कोशिश करोगे प्रैक्टिस करोगे तो आप भी निकाल पाओगे। तो अब मुझे वो कंपोनेंट ढूंढना है जो हमारा फॉल्टी कंपोनेंट था और जिसकी वजह से यहाँ पे हीट जनरेट हो रही थी। तो अब जो भी बड़े बड़े कैपेसिटर्स होंगे, क्योंकि मुझे पता है कि ऑलवेज लाइन में प्रॉब्लम है, तो जो भी बड़ा कैपेसिटर होगा उन पर मैं रीडिंग चेक करता हूँ और देखते हैं कि क्या कहीं कुछ रीडिंग जो है वो कम ज़्यादा दिख रही है या नहीं। तो यहाँ पे भी ओके है। देखिए यहाँ 1 to 1 ये 150 से नीचे है, मतलब यहीं पे प्रॉब्लम होने के चांसेस है। ये देखिए 1 to 1 और 115, ये मतलब यही कैपेसिटर्स पे ही चांसेस है। तो एक बार हम हिट देंगे और फिर देखेंगे कि क्या सही में हमारा वही कंपोनेंट ख़राब है, क्योंकि एक बार कंफर्म हो जाएंगे और उसके बाद जो है ना उस कंपोनेंट को निकाल के और फिर चेक करेंगे कि क्या हमारा प्रॉब्लम का रिजोल्यूशन हुआ या नहीं। यहाँ पे ही शॉर्टिंग थी और अभी आप देखना मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से मैंने फाइंड आउट किया। तो ये हमने वहाँ पे हिट दिया, जब मैंने हिट दिया मतलब जब मैं यहाँ पे डीसी पावर सप्लाई को टच कर रहा था तो मैं देख रहा था कि उस कैपेसिटर पे हीट हो रहा है या नहीं। तो बिल्कुल उस कैपेसिटर पे ही हीट हुआ, काफ़ी तेज़ी से हीट हुआ वो। तो मैं उसे अब रिमूव कर लेता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अभी मैं इसे रिमूव करता हूँ और मैं नज़दीक से आपको दिखाता हूँ। देखिए ये जो कैपेसिटर है इसका एक साइड जो है ना वो ब्लैक है। मैंने जो कैपेसिटर्स की वीडियोस बनाई है, अगर आप कंटिन्यू मुझे फॉलो करते हो और आप देखते हो तो आपको पता चल जाएगा कि जो मैंने ट्रिक्स बताई है वो ट्रिक्स जो है मेरे प्रैक्टिकल वीडियोस में भी आपको देखने को मिलती है। तो इसे अब हम रिमूव कर लेते हैं। ये फॉल्टी कैपेसिटर्स था हमारा, इसे हमने रिमूव किया और अब देखते हैं कि हमारा जो रिजोल्यूशंस है वो बना या नहीं। तो यहाँ पे इस तरीके से इसकी पूरी शॉर्टिंग को हटा देते हैं
और रीडिंग तो काफ़ी ओके थी। और उसके बाद जब हमने फ़ोन को ऑन, देखिए अभी ये कैपेसिटर निकाल दिया है और उसके बाद असेंबल करके देखते हैं कि क्या हमारा फ़ोन ऑन होता है या नहीं। तो ये शॉर्टिंग चली गई थी तो मैंने फटाफट से असेंबल किया फ़ोन को। असेंबल करने के बाद जो है ना, क्योंकि ऑलवेज लाइन में जो शॉर्टिंग थी मैंने आपको बताया था कि वी बैक पे डायरेक्ट जो शॉर्टिंग दिखा रही थी वो शॉर्टिंग भी रिमूव हो गई थी। तो हमने इस फ़ोन को जो है ना पूरा फटाफट से असेंबल किया। अब देखिए मैंने इसमें क्या ट्रिक शेयर की गई, मैं कोशिश कर रहा था कि इसमें पतरे वाली ट्रिक आ जाए लेकिन नहीं आई है। खैर इन फ्यूचर भी हम देखेंगे जब मेरा पीसी भी आ जाएगा। अब तो ब्लोअर भी ख़राब हो गया। तो खैर ये चीज़ें होती रहती है मोबाइल रिपेयरिंग में। काम भी मतलब तेज़ी से आते हैं तो इक्विपमेंट भी ख़राब होते रहते हैं। जो मैं चीज़ें बताता हूँ वो प्रैक्टिकल्स अपने वीडियोस में अरे क्लास दिखाता चालू भी है, हूँ कि बच्चे लोग ऐसी को ऐसी सिखा चीज़ें रहा हूँ होती कैसे है। बनाने तो हैं। होप सो कि इस वीडियो को अगर यहाँ तक आपने देखा है तो आप कुछ ना कुछ ज़रूर समझ पाए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस बनाते रहता हूँ। तो मैं मिलता हूँ आपको अगले किसी नए वीडियो में। थैंक यू।